वेलकम टू किड्स फन लर्निंग। आज का हमारा टॉपिक है फोनिक साउंड। तो चलिए जान लेते हैं फोनिक साउंड होता क्या है। इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जितने भी लेटर्स हैं उनकी अपनी एक साउंड होती है जिनकी मदद से हम वर्ड्स को बोलते हैं। तो अगर यही साउंड हम अपने बच्चों को सिखा दें तो वो बहुत ही आसानी से वर्ड्स को बोलना सीख जाएंगे। तो आज हम देखेंगे इंग्लिश लेटर A to Z के जो फोनिक साउंड है उन्हें हिंदी में आप कैसे लिख सकते हैं। तो पहला है ए। ए की साउंड होती है ए। ए ए एप्पल। नेक्स्ट है बी। बी की साउंड होती है ब। ब ब बैट। नेक्स्ट है सी। सी की साउंड होती है क। कैट। सी क कैट। नेक्स्ट है डी। डी की साउंड होती है ड। ड ड डॉग। नेक्स्ट है ई। ई की साउंड होती है ए। ए एग। नेक्स्ट है एफ। एफ की साउंड होती है फ। फिश। नेक्स्ट है जी। जी की साउंड होती है ग। ग्लास। इस तरीके से देखिए ए एप्पल। बी ब बैट। सी क कैट। इस तरीके से बच्चों को पढ़ाइए। नेक्स्ट है एच। एच की साउंड होती है ह। हॉर्स। नेक्स्ट है आई। आई की साउंड होती है ई। छोटी ई। आइस। नेक्स्ट है जे। जे की साउंड होती है ज। जैम। नेक्स्ट है के। के की साउंड होती है क। काइट। क काइट। नेक्स्ट है एल। एल की साउंड होती है ल। लैम्प। नेक्स्ट है एम। एम की साउंड होती है म। मैंगो। नेक्स्ट है एन। एन की साउंड होती है न। नेस्ट। नेक्स्ट है ओ। ओ की साउंड होती है ओ। आउल। फोनिक साउंड के हेल्प से बच्चे आसानी से पढ़ पाएंगे। नेक्स्ट है पी। पी की साउंड होती है प। पैरट। प पैरट। इस तरीके से। नेक्स्ट है क्यू। कू। क्वीन। नेक्स्ट है आर। र। रैट। नेक्स्ट है एस। एस की साउंड होती है स। सन। नेक्स्ट है टी। टी की साउंड होती है ट। टेंट। नेक्स्ट है यू। यू की साउंड होती है अ। अम्ब्रेला। नेक्स्ट है वी। वी की साउंड होती है व। वैन। नेक्स्ट है डब्ल्यू। डब्ल्यू की साउंड होती है वा। वाह। वाटर।
water. नेक्स्ट है एक्स. एक्स की साउंड होती है क्स क्स. बॉक्स, बॉक्स या एक्सरे. नेक्स्ट है वाई. वाई की साउंड होती है य. योगर्ट. नेक्स्ट है जेड, जिसकी साउंड होती है ज. ज़ीब्रा. तो आप बच्चों को इसी तरीके से पढ़ाइए. एप्पल, ब बैट, क कैट. तो वो अच्छे से याद रखेंगे और ब्लेंडिंग के थ्रू वो स्मॉल वर्ड्स को जैसे बैट, कैट, डॉग इसे पढ़ना सीखेंगे. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, थोड़ा भी यूज़फुल लगे, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. थैंक यू. बाय बाय.